तो हेलो गाइज, ये देखिए बहुत सारे फ़नी साउंड आपके लिए लेके आया हूँ, जिससे अगर आप इसे अपनी वीडियो में लगाएंगे तो आपकी वीडियो बहुत ही शानदार लगेगी। तो सबसे पहले मैं थोड़े फ़नी साउंड आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। ये देखिए बहुत फ़नी साउंड है। ये देखिए बहुत सारे फ़नी साउंड है, सारे आपको बताऊंगा कहाँ से डाउनलोड करनी है। सारा कुछ एक ही प्लेटफॉर्म पर आपको मिल जाएगा, इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए अब वीडियो को हम ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको कोई भी अच्छे ऐप की इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। चलिए अब हम प्ले स्टोर को ओपन करते हैं। यहाँ पर आपको सर्च पे टाइप करना है। यहाँ पर आपको लिखना होगा फ़नी साउंड इफ़ेक्ट। ये देखिए ऊपर पहले वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप ये देख पा रहे होंगे नीचे ये नाइजीरिया कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट, ये बिल्कुल राइट इन्फॉर्मेशन है। इसके ऊपर क्लिक करना और ये इनका देखो ये सही नहीं है, ये नाइजीरिया पे आपको क्लिक कर देना है। ये देखिए मैंने दिखाया था वैसा ही इसके अंदर आप देख पा रहे होंगे। इसको इंस्टॉल कर लेना है, ये इंस्टॉल हो जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लेगा। तो चलिए अब हमारा ऐप इंस्टॉल हो रहा है और ये इंस्टॉल हो चुका है। अब इसको हम ओपन करेंगे, उसके बाद में आपको। तो चलिए अब हम मोबाइल के होम पेज पर आ जाते हैं। ये देखिए हमारा ऐप इंस्टॉल हो चुका है, इसको हम ओपन करेंगे। तो इसको ओपन करने चलिए ये देखिए वही बहुत सारे फ़नी साउंड हैं। पहले तो मैंने आपको सारे प्ले करके नहीं दिखाए थे क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाता, और मैं शॉर्ट में ही आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। और भी अगर आपको किसी भी ऐप के बारे में कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझे कमेंट में टाइप कर सकते हैं।